साथ विजिट करने के लिए आए हैं सूरज बेरिया रहते हैं। हाँ जी। और इनके कुछ काम ऐसे हैं जिसमें गर्दन झुका के काम इन्हें करना पड़ता है। तो नेक की इनको प्रॉब्लम थी, तो मैंने आज सेशन इनका कंप्लीट किया है। आज पहला ही सेशन है, तो सूरज भाई बताइए अभी कैसा? बहुत बेटर लग रहा है। बेटर लग रहा है? बहुत बेटर लग रहा है। ये मत देखना कि वीडियो बन रहा है। नहीं नहीं, वीडियो पे मैं निर्भर नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है आज। बहुत अच्छा लग रहा है। मैं संतुष्ट हो एकदम? आप बिल्कुल, बहुत ज्यादा दर्द था, अब जब से ये चटकी है ना गर्दन, हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है भाई। खुल गया एकदम। हाँ खुल गया एकदम, ऐसा लग रहा है बस मजा आ गया।